हमीरपुर में यमुना और बेतवा नदी में बाढ़ खत्म होने के बाद साइबेरियन पक्षियों का झुंड देखा गया है जो मछलियों का शिकार कर रहे हैं। ये पक्षी आमतौर पर सर्दियों में आते हैं, लेकिन इस साल बाढ़ खत्म होते ही उन्हें देखा गया है, जो सैकड़ों की संख्या में संगम क्षेत्र में मछलियों का शिकार कर रहे हैं। क्योंकि साइबेरियन पक्षी आमतौर पर हर साल सर्दियों के मौसम में आते हैं, इस वर्ष उनका बाढ़ के तुरंत बाद दिखना एक असामान्य घटना माना जा रहा है।